अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बेलारस 510 फॉर सेल। दो ट्रैक्टर हैं बेलारस दे। एक 2017 मॉडल है, एक 2009 मॉडल है। इन्होंने दोवां दा रिव्यू कराने हैं तो मालिक ने फ़ोन नंबर ही देने हैं तो तुहानू कीमत ही दसने हैं जी। फ्रंट मत्था वेख लो 2017 मॉडल दा, बिल्कुल ओके दी रिपोर्ट है, कहीं से भी खुला हुआ नहीं है जी। ओरिजिनल खलोता जी, कंडीशन थोड़ी अखी के सामने है जी, कितों भी नहीं चाबी लगी हुई जी। बाकी शॉट नज़र मार ले तो पंप ते नज़र मार सकते हो जी। हाँ, बाकी चेसी पतरी है दी समझ ले जी। 2017 मॉडल तो नज़र आंदी पई है वैसे वो वेख लियो जी। ते बाकी आ वेख लियो सीट वगैरह ते कुछ लगे होने स्पेयर पार्ट वेख सकते हो जी। बाकी आ डैशबोर्ड वगैरह वेख लियो जी। ते फिर सारी तसल्ली कर लियो जी। हाँ, लाइट वगैरह नज़र मार लियो जी। टायर शायर ही चंगे खलोते हैं, हिस्सा वगैरह बिल्कुल बेआवाज़ है जी, कितों भी नहीं खुला होया जी। तो बैक ही सत नज़र मार ले तो बैक ही सही चंगा खलोता है, तो ओरिजिनल हालत ही खलोते हैं जी। तो बैक हिस्सा ते आ वेख लो हिस्सा इदा कोई चीज़ां इत्थे ही पता लग जाता है जी, खुला होया या नहीं खुला होया। बाकी थोड़ी अखीं दे सामने है जी। 2017 मॉडल है, कापी वगैरह नहीं बनी है, खुले कैशां दा है जी। बाकी रिंबन ते आ जाना तो रिंबन की हालत वेख सकते हो जी। बैक ट्यूबा वगैरह तो नज़र मार ले, बिल्कुल ओके दी रिपोर्ट है जी। बैक हिस्सा वेख सकते हो जी, बैक हिस्से ने हिच वगैरह नहीं लगी गई। बाकी टायर चंगे खलोते हैं, लिंक वगैरह सही खलोती हैं, कोई टूटी वगैरह टूटी हुई नहीं है। डैशबोर्ड है जी, मीटर वगैरह वेख सकते हो जी, नज़र मार सकते हो, सारी तसल्ली कर ले। टायर ते रिम ते नज़र मार ले, नंदी तसल्ली कर ले। जो भाई साढ़े चैनल ते नवे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, दिए गए घंटे के निशान को दबाना ना भूलें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। बाकी अच्छे ऐसी कलर वगैरह वेख ले, आप मोबाइल वाली जगह वेख ले, गेज वगैरह वेख सकते हो, नज़र मार ले। बाकी वेख ले पंप वाली जगह बिल्कुल ओके है जी, पंप ही नहीं खुलिया। फुल लुक फ्रंट वेख ले, फ्रंट टायरां ते नज़र मार ले, इसे वगैरह ते नज़र मार ले जी। ये भाई व्हाट्सएप आई हैं तस्वीर, तुम भी भाई कोई ट्रैक्टर सेल कराना चाहते हो तो कमेंट च अपना नंबर दे दिए, मैं रब्ता कर लाँगा। दूसरे ट्रैक्टर ते आ गए हैं जी, उधर रिव्यू कराने हैं जी। तुहानू 2009 मॉडल है तो बाकी थोड़ी अखी ने सामने जी, बंपर शंपर लगे है इनू, काफ़ी डेकोरेशन खलोता जी, बिल्कुल ओरिजिनल खलोता जी। कोई ये इंजन वगैरह नहीं खुलिया गया, बेदाग है जी ट्रैक्टर। बाकी थोड़ी अखी ने सामने जी, टायरां ते नज़र मार लिया जी, चेसी वगैरह वेख सकते हो। तो इन्होंने तुहानू मालकां दा फ़ोन नंबर दे दिसां तो डिमांड ही दस दिसां जी। बाकी वेख सकते हो जी, आ चेसी कलर वगैरह टैन पतरी वेख सकते हो जी, 9 मॉडल है। बाकी तुसीं साढ़े नाल चंगा जानते हो जी। पंप ते नज़र मार लियो तो बंपर शंपर चंगा वजनी बंपर लगा गया तो काफ़ी अच्छा बंपर है, शोशाल बंपर है जी। बंपर ते नज़र मार सकते हो जी, काफ़ी अच्छा बंपर है। तो मालका ने बड़ा हिफाजत ही रखा है जी, 9 मॉडल है। बाकी थोड़ी अखी ने सामने बैक इन हिच लगी हुई है जी, तो नाल मिल सी काफ़ी अच्छी हिच लगी है, ट्राले वगैरह चिकन वाली हिच है। टायर ही चंगे खड़ोते, कोई हिस्सा वगैरह आवाज़ नहीं देता, बिल्कुल बेदाग खड़ोता है ट्रैक्टर, कोई हिस्सा वगैरह ही नहीं खुलिया गया।
तो बाकी तुहाडी अक्खीं दे सामने रिम वगैरह ते नज़र मार सकदे हो जी। रिम भी चंगे खलोते न, टायर भी चंगे खलोते न। आ फुल लुक है जी, ਇਹਦੀ फुल लुक वेख लिओ। फ्रंट टायरां ते नज़र मार सकदे हो, फ्रंट टायर ही चंगे खलोते न। तो बाकी तुहाडी अक्खीं दे सामने ते आ वेख सकदे हो जनरेटर वगैरह ते चेसी कलर वगैरह ते नज़र मार लिओ। कोई स्पेयर पार्ट इत्थे ही न। ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਭਾਈ, ਅਸਰ ਨਾ ਕਦੀ ਚਲਾਏ। ਬਾਕੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਦਾ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਲੋਕੇ ਦੀ ਫੁੱਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹਦੀ, ਓਕੇ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ ਜੀ। ਕਾਪੀ ਵਗੈਰਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਹੋਈ। ਮਾਲਕਾਂ ਨਾਲ ਫੁੱਲ ਤੁਸੀਂ फ़ोन पर रब्ता कर सकते हो तो पूछ सकते हो कापी बनी हुई है या नहीं बनी है। बाकी बेलारस M510 बाकी थोड़ी अखी के सामने टायर वगैरह दे नज़र मार ले। टायर ही चंगे खलोते, बैक टायर ही चंगे खलोते। तो पंप वगैरह वेख सकते हो जी, पंप ही ओके, हर चीज़ दी ओके दी रिपोर्ट है। सेल्फ स्टार्ट गड्डी है, इंजन ही ओके जी, कोई इंजन ही डाउन शाउन कोई नहीं, ओके तो रिपोर्ट है जी। बाकी आ रिम तो टायर तो नज़र मार ले, काफ़ी अच्छे खलोते हैं जी। तो बाकी आ बैक हिस्से ते हिच ते नज़र मार सकते हो जी। ये तो नाल मिल सी कैबन काफ़ी अच्छी लगी कि ये तो नाल मिल सी, जो जो चीज़ें लगी ये तो नाल मिल सन जी। बाकी सारे निज़ाम थोड़े अखीं ने सामने जी। 2017 की डिमांड ही ने भाजी 20 लाख रुपया। मालक ने नंबर तो डिस्क्रिप्शन ही मिल वैसी, मौके ते आके आप वादा घाटा कर लवे जी। तो इन्हों की डिमांड ही 16.5 लाख रुपया जी। 2009 मॉडल की डिमांड 16.5 लाख रुपया है। इन्हों नंबर तो डिस्क्रिप्शन ही मिल वैसी जी। तो वादा घाटा आपे मालक नाल कर लवे जी। साड़ी मेहनत अगर चंगी लगे तो वीडियो लाइक कर दिता करो जी, बड़ी मेहरबानी। मिलते हैं किसी और वीडियो च, आप दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।